आज हमारे शॉप पर हीरो होंडा स्प्लेंडर प्रो आई है और इसके इंजन से खड़-खड़ की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है। आप लोगों को हम पहले गाड़ी को स्टार्ट करके इसकी आवाज़ सुना देते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं प्रॉब्लम क्या है इस बाइक के अंदर, किस चीज़ की आवाज़ आ रही है खड़-खड़ की। आप देख सकते हैं हमने गाड़ी को स्टार्ट कर दिया है। आप इस बाइक का इंजन का साउंड सुन सकते हैं। देखिए, आपने सुना कितनी खड़ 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 की आवाज़ आ रही है। आखिर प्रॉब्लम क्या है आपको हम इसी वीडियो के अंदर बताने वाले हैं और बहुत तेज़ी के साथ छोटा सा वीडियो है, आप पूरा ज़रूर देखें। आप लोगों ने इसका आवाज़ सुना, खड़ खड़ का आवाज़ आ रहा था। चलिए तेज़ी के साथ इसका ये टाइमिंग चेन सेट खोलते हैं, मैग्नेट कवर खोलते हैं। देखिए फाइनली हमने सारा कुछ खोल लिया है और खोलने के बाद फॉल्ट मिल चुका है। हम आपको दिखाते हैं, हमारी केब शाफ्ट है बिल्कुल ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेरिंग ठीक है, रॉकर भी ठीक है। और आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, देख सकते हैं ये बड़ा रूलर होता है, ये भी ठीक है, छोटा रूलर भी ठीक है, टाइमिंग चेन भी ठीक है। आखिर प्रॉब्लम क्या है, हमारी ऑयल पंप गरारी है। ये ऑयल पंप गरारी डैमेज हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है। आप देख रहे हैं यहाँ से इसका ये गुल्ला ये बाहर हो गया है। इस बाइक के अंदर यही प्रॉब्लम थी, इसका ऑयल पंप गरारी ख़राब हो चुका है। ऑयल पंप काम नहीं कर रहा है। ऑयल पंप जब घूमेगा नहीं तो हमारा ऑयल ऊपर हेड तक, ब्लॉक तक नहीं आएगा। जब हेड तक ऑयल नहीं आएगा, रॉकर वगैरह, केम शाफ्ट वगैरह जब सूखी चलेंगे तो ज़ाहिर सी बात है इंजन से खड़-खड़ की आवाज़ ज़रूर आएगी। हमारी ऑयल पंप गरारी ख़राब हो चुकी है, हम तेज़ी के साथ ऑयल पंप गरारी चेंज कर देंगे और हमारी गाड़ी परफेक्ट हो जाएगी, बढ़िया तरीके से इसका इंजन का साउंड हो जाएगा। आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट के अंदर ज़रूर बताएँ। अगर आप चाहते हैं आपको हर रोज़ नई से नई नॉलेज मिलती रहे तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल कादी ऑटो सर्विस को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिल सके। चलिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।